तो दोस्तों आप लोगों को तो पता ही होगा कि मैंने कुछ दिन पहले ब्लॉग बनाना स्टार्ट किया था। मैंने पिछले ब्लॉग में अपना पूरा घर एक्सप्लोर नहीं कर पाया। आज के ब्लॉग में मैं अपना पूरा घर एक्सप्लोर करने वाली हूँ। सबसे पहले आ जाते हैं अपने कुएं के पास। तो यहाँ पर मुझे मिल जाते हैं इतने बड़े सांप, और सांप को देखने के बाद मुझे बहुत डर लगता है, जिससे कि मैं घर भाग जाती हूँ। और रास्ते में मुझे पाइपलाइन डली मिल जाती है, और घर आने से पहले मुझे खेतों का नेचर दिख जाता है। और मैं यहाँ पर तुलसी के पेड़ देख ही रही थी कि मुझे फूल के पेड़ दिख जाते हैं, और कुछ ही देर में मुझे बड़े बड़े अमरूद दिख जाते हैं, जिन्हें देखने के बाद मैं अपनी बेरी के पास आ जाती हूँ। और अपने खेत से लौटने के बाद कुछ ही देर में रात हो जाती है, जिससे कि मैं अपने भाइयों के पास आ जाती हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं अगले ब्लॉग में, जब तक के लिए बाय बाय, और फॉलो करना भूलना भी मत।